जंगल में एक खुशहाल बंदर और बंदरिया अपने दो प्यारे बच्चों के साथ रहते थे। एक दिन वे जाल में फंस गए। इंसान उनके बच्चे उठा ले गए। माँ बाप चीखते रहे, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं था। बच्चे अब एक बाजार में पिंजरे में कैद हैं। लोग हंसते हैं, लेकिन वे मासूम बच्चे बस रोते हैं। जंगल अब सूना और अंधेरा हो गया है। माँ बाप वापस उसी डाल पर बैठे हैं जहाँ कभी हंसी गूंजा करती थी। अब वहाँ सिर्फ उदासी है और इंतजार। आजादी अब सिर्फ एक सपना बन चुकी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।